अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज ये आईफोन 11 प्रो मैक्स मॉडल आया है। ये पूरा ब्रोकन कंडीशन में आया हुआ है। आज हम लोग इसमें इसका पूरा बैक चेंज करेंगे। चेंज कैसे करते हैं चलिए देखते हैं।
माशाल्लाह गाइस, सेट का पूरा काम हो चुका है। सेट पूरा ब्रांड न्यू कंडीशन की तरह हो गया, देख लीजिए। अभी अभी फुल फिटिंग करके कस्टमर को दे देंगे। आप लोग फुल फिटिंग होने के बाद सेट कैसा लग रहा है आप लोग शॉर्ट देख लीजिए। चलिए देखते हैं।